ये बिल्ली अपने जीभ को सीढ़ी बना देती है। तभी चूहा बिल्ली के पेट के अंदर चला जाता है। तभी बिल्ली सोचती मेरा मिशन सक्सेस हुआ और बिल्ली मजे से जाने लगती है। और अंदर चूहा बिल्ली के पेट में चिड़िया के साथ आग जला रहा था। तभी हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है। तभी बिल्ली जल्दी से पानी पी लेती है। तभी दोनों चूहा और चिड़िया बिल्ली के पेट में मजाक करने लगते हैं। तभी हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? गलाव में पानी आ गया, गामछा भी खुल गया मेरा। लगती ये देखिए गामछा क्या हुआ।